नमस्कार, मैं हूं शेफ आकाश और आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube चैनल गरीबों का किचन में। तो कैसे हैं आप? आशा करता हूं अच्छे होंगे और अच्छा बना रहे होंगे और अच्छा खा रहे होंगे, घर में स्वस्थ होंगे। तो आज मैं आपको सिखलाने जा रहा हूं अदरक का हलवा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो अदरक का हलवा बनाने में जिन जिन सामानों की आवश्यकता है वो मैं आपको बता देता हूँ। कटे हुए ड्राई फ्रूट, चेरी, घी, बटर, घिसा हुआ नारियल, आटा, बेसन, गुड़, कटे हुए छुआड़े, चीनी, किशमिश, सूजी, धनिया पाउडर, गरम मसाला, पिसी हुई काली मिर्च, इलायची, चाट मसाला, ग्राइंड किया हुआ अदरक दोस्तों हम लोग सूती कपड़े में लेके उसको गार लेंगे और गारने के बाद उसका पानी अलग कर देंगे और अदरक अलग कर देंगे। दूध का पाउडर और मावा। और दोस्तों इधर आ गया अपना आधा लीटर दूध। गैस को ऑन करते के साथ में सबसे पहले हम इसमें डालेंगे 1 गिलास पानी। पानी गर्म हो चुका है जैसा आप देख रहे हैं। अब हम इसमें डालेंगे गुड़। गुड़ के बाद हम लोग डालेंगे 2 चम्मच चीनी। अब हम इसमें डालेंगे हाफ स्पून धनिया पाउडर। धनिया पाउडर के बाद में डालेंगे हम इसमें हाफ स्पून गरम मसाला। गरम मसाला के बाद में इसमें डालेंगे हाफ स्पून काली मिर्च। काली मिर्च के बाद में इसमें डालेंगे हम लोग हाफ स्पून इलायची पाउडर। इलायची पाउडर के बाद में इसमें हम लोग डालेंगे हाफ स्पून चाट मसाला। अब दोस्तों इसको थोड़ा मिला देंगे। दोस्तों थोड़ी देर के बाद हम लोग इसमें डालेंगे घिसे हुए अदरक का 1 बड़ा चम्मच पानी। उसके बाद में दोस्तों इसको कम फ्लेम करके इसको ढक देंगे। अब आप देख रहे हैं दूसरे साइड में मैंने पैन चढ़ा दी है। उसके बाद इसमें डालेंगे हम लोग सूजी। सूजी इसमें हम लोग डालेंगे 4 चम्मच। 4 चम्मच सूजी के बाद में हम लोग इसमें डालेंगे 2 चम्मच आटा और 1 चम्मच बेसन। अब इसको हम लोग मिला के थोड़ा पका लेंगे, थोड़ा ब्राउन कर लेंगे। आप जैसा देख रहे हैं ये ब्राउन हो चुका है। अब हम लोग गैस को बंद करेंगे। साथ ही साथ हमारा गुड़ का, चीनी का और मसाले का पानी भी रेडी हो चुका है। अब हम लोग गैस को बंद करेंगे। इसके बाद इसको एक कटोरी में हम लोग निकाल लेंगे। दोस्तों दोबारा हमने पैन चढ़ा लिया। अब हम गैस को ऑन करेंगे। गैस को ऑन करते के साथ में हम लोग इसमें डालेंगे 1 चम्मच घी। घी के बाद हम लोग डालेंगे 1 चम्मच बटर। अब हम इसमें डालेंगे ग्राइंड किया हुआ अदरक। अदरक डालने के बाद इसको हम लोग थोड़ा मिक्स करके हल्का पकाएंगे। हल्का दोस्तों इसको हम लोग सिझाएंगे और थोड़ा सा इसको बंद कर देंगे। हल्का इसको पकने के लिए हम लोग ढक देंगे। दूसरे साइड हम लोग गुड़, चीनी और मसाले का पानी को ठंडा होने के लिए बाहर दूसरे पैन में निकाल लेते हैं। अब दूसरे साइड हम लोग कढ़ाई चढ़ा के इसमें हाफ लीटर दूध डालेंगे मलाई के साथ और इसको खौलने के लिए छोड़ देंगे।
आप जैसा देख रहे हैं ये हल्का पक चुका है। अब हम गैस को बंद करेंगे। जैसा आप देख रहे हैं दूध में बुआल आ चुका है। अब हम इसमें डालेंगे अदरक जो हम लोग भून के इस साइड रखे हुए हैं। अदरक डालने के बाद में दूध को खौलाते रहेंगे और इसको धीरे धीरे चलाते रहेंगे दोस्तों, क्योंकि अदरक डालने के बाद में दूध फटने की भी आशा हो सकती है, इसलिए धीरे धीरे इसको चलाते भी रहेंगे। अब हम इसमें डालेंगे काटे हुए छुआड़े। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ नारियल का चूर। दोस्तों थोड़ी देर अब हम इसको हिलाएंगे और कम आंच पर इसको पकने के लिए ढक देंगे। चलिए अब हम गैस को ऑन करके इसमें मावे को पका लेंगे। उसके लिए हम लोग डालेंगे आधा चम्मच घी। घी गरम हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे मावा। इसको पकाएंगे दोस्तों, क्योंकि ये कच्चा होगा तो इससे पेट भी खराब हो सकता है। इसको पकने के लिए हम लोग थोड़ा प्रेस करेंगे इसको, और इसको हल्का ब्राउन होने के लिए हम लोग छोड़ देंगे। देखिए दोस्तों अब ये सॉफ्ट हो रहा है। मावा ब्राउन हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे दूध। अब इसको हम थोड़ा चला लेंगे। जैसा आप देख रहे हैं हमारा हाफ लीटर दूध सूख चुका है। इसकी बहुत ही अच्छी अदरक की खुशबू आ रही है, एकदम लाजवाब खुशबू आ रही है। अब हम इसमें डालेंगे जो हम लोग ने मावे का पेस्ट बनाया था, अब वो डालेंगे इसमें हम लोग। अब हम मावे का घोल अदरक और दूध के मिक्सचर में घोल देंगे, थोड़ा मिक्स करेंगे, और मिक्स करते के साथ में अब हम इसमें डालेंगे गुड़ मसाले का पानी। अब इसको हम लोग पकने के लिए छोड़ देंगे, और ये थोड़ा टाइम लगेगा, करीबन 20 मिनट। जैसा कि देख रहे हैं आप पानी सूख चुका है। अब हम इसमें डालेंगे भुनी हुई, जो हम लोग ने भून के रखी हुई है, आटा, बेसन और। अब तीनों मिक्सचर को हम लोग मिलाने के बाद में थोड़ा इसको मिलाएंगे और इसको गैस को कम कर देंगे। को मिलाते रहेंगे। जैसा कि ये हल्का सूख चुका है, अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच दूध पाउडर। दूध पाउडर के बाद में इसमें हम डालेंगे 1 चम्मच बटर, और बटर के बाद हम लोग डालेंगे 1 चम्मच घी। घी के बाद हम लोग डालेंगे इसमें किशमिश 2 चम्मच, और उसके बाद में कटा हुआ ड्राई फ्रूट,
अब हम इसको मिला लेंगे। लास्ट में हम लोग इसमें डालेंगे 3 चम्मच चीनी। थोड़ा हम लोग इसको मिला लेंगे, चीनी को हल्का पिघलने के लिए छोड़ देंगे और किशमिश को पकने के लिए हल्का इसको हम लोग छोड़ देंगे। और हम इसमें डालेंगे 1 चुटकी इलायची का पाउडर। जैसा कि आप देख रहे हैं हमारा हलवा रेडी होने के कगार पे है। हमारा हलवा रेडी हो चुका है। अब हम लोग गैस को बंद करेंगे और इसको गार्निशिंग के लिए निकालेंगे। अब हम लोग गार्निशिंग के लिए इसमें डालेंगे चेरी। अब हम इसमें लगाएंगे सिल्वर का वर्क। सिल्वर का वर्क आपको मार्केट में 30 रुपये की भी पैकेट आती है और उसमें 30 से 40 पीस सिल्वर का वर्क होता है। आप वो परचेस कर सकते हैं देखने में सुंदरता के लिए। चलिए दोस्तों, मिलता हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में। जाने से पहले आप लोग सबसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं और लाइक अवश्य करें और शेयर भी अपने दोस्तों के साथ में ज़रूर करें। नमस्कार।